रमजान में सबकी बख्शिश हो जाती, सबकी। 4 नहीं बख्शे जाते, 4। किसी भाई में ये ऐब है, अभी सुन के तौबा कर लेना। शराब पीने वाला, मुस्तकिल शराब पीने वाला, रमजान में बख्शिश नहीं। माँ बाप का नाफरमान, माँ बाप का नाफरमान, बख्शिश नहीं। माँ बाप के नाफरमान के लिए तो मेरे नबी ने कहा कि अल्लाह हर गुनाह की सजा मौत के बाद देगा। माँ बाप के नाफरमान को यहीं से शुरू करेगा और आगे तक लेके जाएगा। यहां भी सजा देगा और आगे भी सजा देगा। तीसरा कौन है? रिश्तेदारों से लड़ने वाला। कभी भाई से लड़ा, कभी बहन से लड़ा, कभी खाला से, कभी चाचे से, कभी मामे से, कभी ताए से, कभी फूफे से। करीबी रिश्तों से लड़ने वाला और ताल्लुक तोड़ने वाला, उसकी बख्शिश नहीं होगी। चौथा कौन है? कीना रखने वाला, कीना, नफरत के साथ इनके टांग